यह है क्यूबा का डबल हैंडल डोर लॉक, जो कि हम इसे बाथरूम में लगा रहे हैं। इसको निकालना है। ये देखिए, ये है इसकी हल्की से घुमाएंगे और ये निकल गया। अब इसको हम ऐसे घुमा के इसमें डाल देंगे। और इसको पीछे से ये हो गया टाइट। ये हमारा हो गया है। इसमें 4 स्क्रू लगेगा। उसके बाद हम इसको रॉड को डालते हैं इसमें। उसके बाद ये हैंडल है, इसको हम ये देखिए, ये हो गया फिट। और इसमें एलकी लगा के इसको टाइट कर देंगे हम। ये हो गया टाइट। ये फर्स्ट क्लास काम कर रहा है। अब इसका सुराग करना है यहाँ चौखट में। ये पत्ते भी हम गला दिए हैं। अब इसको लॉक करके देखते हैं। बहुत बढ़िया, बिल्कुल पले नहीं है। डन। बाथरूम लॉक है ये।